हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जनरल मेडिकल नॉलेज। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कार्डियक साइकिल के बारे में। कार्डियक साइकिल जैसा कि आप हार्ट के इमेज में देख रहे हैं, कार्डियक सिस्टोल, सिस्टोल एंड डायस्टोल। एट्रियल सिस्टोल होगा, देन तो वेंट्रिकल डायलेट करेगा और वेंट्रिकल में ब्लड की फिलिंग हो जाती है। वेंट्रिकल सिस्टोल होगा तो एट्रियल डायस्टोल होगा, देन ब्लड की फिलिंग हो जाएगी, ब्लड आउटफ्लो हो जाएगा एवोर्टा और पल्मोनरी आर्टरी में। एवोर्टा के थ्रू बॉडी में सर्कुलेट हो जाएगा और पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स में ब्लड चला जाएगा डीऑक्सीजनेट ब्लड को ऑक्सीजनेट करने के लिए। ओके, कार्डियक साइकिल डेफिनेशन: द सीक्वेंस ऑफ चेंजेस इन द प्रेशर एंड फ्लो इन हार्ट चैम्बर and blood vessel in between two subsequent cardiac contraction is known as cardiac cycle। कार्डियक साइकिल एक तरह का ऐसा सीक्वेंस ऑफ चेंजेस है, प्रेशर और फ्लो। प्रेशर और फ्लो का जो हमारे हार्ट चैम्बर्स में होते हैं, हार्ट के चैम्बर्स में होते हैं और ब्लड वेसल्स में होते हैं। हार्ट चैम्बर और ब्लड वेसल के बीच में, प्रेशर और फ्लो के बीच में जो सीक्वेंस ऑफ चेंजेस है, उसी के कॉन्ट्रैक्शन को, उसी को कहते हैं कार्डियक साइकिल। द नॉर्मल ड्यूरेशन इज 0.8 सेकेंड। एक कार्डियक साइकिल का ड्यूरेशन होगा वो 0.8 सेकेंड का होता है एट हार्ट रेट ऑफ 75 बीट्स पर मिनट। एक हार्ट रेट जो होगा 0.8 सेकेंड का होता है, एक कार्डियक साइकिल 0.8 सेकेंड का होता है, और एक मिनट में जो हार्ट बीट होती है 70 to 75 बीट्स पर मिनट होती है। ओके, एट्रियल सिस्टोल 0.1 सेकेंड का होता है। एट्रियल सिस्टोल 0.1 सेकेंड का होगा। वेंट्रिकुलर सिस्टोल 0.3 सेकेंड का होता है, 0.3 सेकेंड का होता है। एट्रियल डायस्टोल 0.7 सेकेंड का होता है और वेंट्रिकुलर डायस्टोल 0.5 सेकेंड का होता है। एट्रियल सिस्टोल एंड एट्रियल डायस्टोल मिला के 0.8 सेकेंड हो गए। 0.1 और 0.7 सेकेंड 0.8 सेकेंड हो जाते हैं। वेंट्रिकुलर सिस्टोल और वेंट्रिकुलर डायस्टोल भी ऐड करने पे 0.8 सेकेंड होते हैं। ओके, नेक्स्ट है इवेंट्स इन कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल में कौन कौन से इवेंट्स होते हैं? द पार्ट ऑफ हार्ट नॉर्मली बीट्स इन ऑर्डरली। ओके, सीक्वेंस एट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, एट्रियल डायस्टोल एंड वेंट्रिकुलर डायस्टोल। ये इवेंट्स जो है कार्डियक साइकिल में, जो इवेंट्स है ये रिदमिकली होता है, सब्सिक्वेंटली होता है। पहला है एट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, एट्रियल डायस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल। ओके, वन बाय वन हम सबके बारे में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट है एट्रियल सिस्टोल। एट्रियल सिस्टोल द ड्यूरेशन इज 0.1 सेकेंड। It is seen following the impulse generation in SAN. SAN means sinoatrial node. ड्यूरेशन 0.1 सेकेंड होता है और इसका इम्पल्स जनरेशन होता है साइनोएट्रियल नोड के थ्रू। एट्रियल मसल कॉन्ट्रैक्ट, एट्रियल प्रेशर राइज विथ वेंट्रिकुलर प्रेशर फॉलो इट। एट्रियल मसल कॉन्ट्रैक्ट एंड एट्रियल प्रेशर रेज। एट्रियल की मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है और एट्रियल का जो प्रेशर है वो रेज हो जाता है विथ वेंट्रिकुलर प्रेशर, और साथ में वेंट्रिकुलर प्रेशर भी रेज हो जाएगा। ओके, इट प्रोपेल्स अप्रॉक्सीमेटली 30% एडिशनल ब्लड इनटू द वेंट्रिकल्स, और इसकी वजह से 30% एडिशनल ब्लड जो है वेंट्रिकल्स में एंटर कर जाता है एट्रियल सिस्टोल के टाइम पे। नेक्स्ट है वेंट्रिकुलर सिस्टोल। वेंट्रिकुलर सिस्टोल total duration 0.3 second. It is seen after the ventricular get invaded by the excitation process. Okay, ventricular contraction begins and ventricular pressure exceed atrial pressure very rapidly, causing closure of AV valves with production of first heart sound। जैसे ही वेंट्रिकल में प्रेशर एक्सीड होता है, जैसे ही वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू करेगा, वेंट्रिकल्स में प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस ड्यूरिंग क्लोजर ऑफ एवी वाल्व। एवी वाल्व के क्लोजर के टाइम पे
फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। ओके, होप यू अंडरस्टैंड। नेक्स्ट है द अमाउंट ऑफ ब्लड इजेक्टेड बाय ईच वेंट्रिकल पर स्ट्रोक एट द रेस्ट इज 70 to 80 ml। वेंट्रिकल के थ्रू पर स्ट्रोक पर बीट्स पे 70 to 80 ml ब्लड इजेक्ट किया जाता है। दिस इज कॉल्ड स्ट्रोक वॉल्यूम। और पर इजेक्शन में जो वॉल्यूम इजेक्ट किया जा रहा है उसी को कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। स्ट्रोक वॉल्यूम होता है 70 ml और 70 to 80 ml। ओके, अगर आपसे एग्जैक्ट पूछा जाए कि स्ट्रोक वॉल्यूम कितना होता है तो स्ट्रोक वॉल्यूम होता है 70 ml। ओके, जो कि पर इजेक्शन पे एक बार इजेक्ट किया तो कितना हार्ट ब्लड इजेक्ट कर पाएगा, एक बार अगर हार्ट ने पंप किया तो कितना ब्लड का वॉल्यूम इजेक्ट होता है, उसको कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। स्ट्रोक वॉल्यूम 70 ml होता है या फिर 70 to 80 ml तक होता है। दिस इज approximately 65% of इंड-डायस्टोलिक वेंट्रिकुलर ब्लड वॉल्यूम। इंड-डायस्टोलिक वेंट्रिकुलर ब्लड वॉल्यूम का 65% ये ब्लड अमाउंट होता है। ओके, होप यू अंडरस्टैंड। नेक्स्ट है एट्रियल डायस्टोल। एट्रियल डायस्टोल 0.7 सेकेंड का होता है। ड्यूरिंग दिस फेज एट्रियल मसल रिलैक्स। एट्रियल मसल इस फेज में रिलैक्स करती है। एट्रियल मसल ग्रेजुअली इंक्रीज ड्यू टू कॉन्टिन्यूअस वेनस रिटर्न। और एट्रियल मसल इसमें धीरे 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 इंक्रीज होती हैं क्योंकि यहाँ पे वेनस रिटर्न आता है। वेनस रिटर्न कहाँ से आता है? सुपीरियर वेना कावा से, और इन्फीरियर वेना कावा से यहाँ पे वेनस रिटर्न आता है। इसलिए धीरे धीरे करके यहाँ से ब्लड, यहाँ का जो मसल है ग्रेजुअली इंक्रीज हो जाता है। यहाँ पे जो प्रेशर है एट्रियल प्रेशर धीरे धीरे इंक्रीज हो जाता है क्योंकि यहाँ पे वेनस रिटर्न आता है। वेनस रिटर्न सुपीरियर वेना कावा, इन्फीरियर वेना कावा और पल्मोनरी वेन के थ्रू यहाँ पे ब्लड आता है और यहाँ का प्रेशर इंक्रीज हो जाता है ग्रेजुअली ड्यूरिंग द एट्रियल डायस्टोल। एट्रियल डायस्टोल के टाइम पे ब्लड की फीलिंग होती है एट्रियम में ब्लड की फीलिंग होती है एट्रियल डायस्टोल के टाइम पे। ओके, होप यू अंडरस्टैंड। नेक्स्ट है वेंट्रिकुलर डायस्टोल। वेंट्रिकुलर डायस्टोल टोटल ड्यूरेशन 0.5 सेकेंड। ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर diastole, arterial pressure is better sustained due to elastic recoil of vessels valve, and immediately arterial pressure exceed that in the ventricles. This result in closure of semilunar valve, causing sharp second heart sound. ओके, वेंट्रिकुलर डायस्टोल के टाइम पे आर्टेरियल प्रेशर बढ़ जाता है, आर्टेरियल प्रेशर इंक्रीज हो जाता है क्योंकि उस टाइम पे ब्लड, हमारा जो ब्लड है वो हार्ट में फीलिंग होता है, हार्ट में फील हो जाता है। और इस टाइम पे सेमीलूनार वाल्व जो है वो क्लोज हो जाते हैं। सेमीलूनार वाल्व क्लोज हो जाते हैं और सेमीलूनार वाल्व क्लोज होने के टाइम पे जो हार्ट साउंड जनरेट होता है उसको कहते हैं सेकेंड हार्ट साउंड, जो कि शार्प होता है। जो कि शार्प हार्ट साउंड जनरेट होता है उसको कहते हैं सेकेंड हार्ट साउंड। सेमीलूनार वाल्व के क्लोजर के टाइम पे सेकेंड हार्ट साउंड जनरेट होता है। ओके, द वेंट्रिकुलर फीलिंग अकर पैसिवली ड्यूरिंग दिस फेज ड्यू टू कंटिन्यूअस ब्लड रिटर्न टू द हार्ट। इस टाइम पे वेंट्रिकुलर डायस्टोल के टाइम पे वेंट्रिकल्स फिल हो जाता है पैसिवली बिना एक्शन के वेंट्रिकल्स फिल हो जाता है क्योंकि इस टाइम पे एट्रियल सिस्टोल होता है। एट्रिया में प्रेशर बढ़ने की वजह से वेंट्रिकल्स में ब्लड की फिलिंग हो जाती है और इसको बोलते हैं पैसिवली फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल्स। वेंट्रिकल्स में ब्लड की पैसिवली फिलिंग हो जाती है क्योंकि कंटिन्यूअस वेनस रिटर्न आता है एट्रिया में और एट्रिया में सिस्टोल होता है और सिस्टोल की वजह से, और यहाँ पे वेंट्रिकल्स में डायस्टोल है, इस टाइम पे ब्लड की फिलिंग पैसिवली हो जाती है वेंट्रिकल्स में। फर्स्ट हार्ट साउंड जनरेट ड्यूरिंग AV valve closure of AV valve during ventricular systole, and second heart sound generate during the semilunar valve closure of semilunar valve during ventricular diastole. ओके, फर्स्ट हार्ट साउंड वेंट्रिकल सिस्टोल में होता है, वेंट्रिकल सिस्टोल में AV valve के क्लोजर के टाइम पे होता है। सेकेंड हार्ट साउंड क्लोजर ऑफ सेमीलूनार वाल्व के क्लोजर के होता है। सेमीलूनार वाल्व दो हैं, एक होता है राइट सेमीलूनार वाल्व और एक होता है लेफ्ट सेमीलूनार वाल्व।
क्लोजर ऑफ सेमी लूनर वाल्व के टाइम पे सेकेंड हार्ट साउंड जनरेट होता है. ओके, होप you understand all this thing about cardiac cycle. If you like the video, please like, subscribe and share my channel. Okay, thanks for watching.